हेलो भाई, ये RX 100 अभी इसको इंजन उतरा है हमने। इसको अब खाली इंजन को पेंट मारेंगे। अभी पहले तो इसको घिस लेंगे। घिसने के बाद पूरा इसका रस्टिंग वस्टिंग निकाल लेंगे। निकालने के बाद इसको खाली पेंट मारेंगे। इसको पेंट मारने जा रहे हैं अपन सिल्वर कलर, फुल बॉडी को इसको सिल्वर कलर और थोड़ा सा बॉडी को टचअप मारेंगे। ठीक है गाइस, अगला वीडियो आपको। घिसना पड़ता है पूरा ये कलर निकालने के बाद इसको और धोना पड़ता है। धोने के बाद और बाद में इसको कलर। चलो गाइस, अब इस कलर को अपन गाड़ेंगे। गाड़ने के बाद इसको छान, अब इसको कलर को अपन छान के मशीन स्प्रे में डालेंगे। इसको छानना है इसलिए बोलता है क्योंकि इसमें डस्ट वगैरह रहती है, धूल रहती है, इसलिए वो छान के लेना पड़ता है। हमने कर दिया अभी कंप्रेसर चालू। अभी एयर खोल देंगे। अब ले लिए मैंने हाथ में गन। अब कलर मारना चालू कर लेंगे। अभी पूरा बन के तैयार हो गया इंजन, देख सकते हैं। अब पूरा पेंट मार के ओके हो गया है, देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, ये हो गई RX 100 पूरी बन के तैयार। ठीक है फ्रेंड, लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और शेयर ज़रूर करें।